गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, दिस इज़ पार्ट थ्री अमीन्स क्लास ट्वेल्थ केमिस्ट्री. सो इन दिस बेसिकली पिक्चर यू कैन सी देर आर पी के बी वैल्यूज़ विच आर गिवन लाइक 3.38, 3.27. दिस पी के वैल्यूज़ आर इंक्रीजिंग, सो द बेसिक कैरेक्टर इज डिक्रीजिंग. सो मोर बेसिक विल बी द मिथेनामीन हैविंग द लेस पी के वैल्यूज़, दैट इज 3.38. सो यू मे फाइंड सम डिस्क्रिपेंसीज वाइल ट्राइंग टू इंटरप्रेट द के बी वैल्यूज ऑफ अमीन्स ऑन द बेसिस ऑफ माइनस आई और प्लस आई इफेक्ट. So besides inductive effect, there are other effects like solvation, steric hindrances, etc., which affect the basic strength of amines. So just ponder over, you may get the answers in the following paragraphs. Now next is the structure basicity relationships of amines. So basicity of amines is related to their structure also. So basic character of amine depends upon the ease of formation of the cation by accepting a proton from the acid. So more stable the cation related to the amine, more basic is the amine. So amine ki basicity ko hum is tarike se define karte hain, kaun easily apna lone pair donate kar sakta hai to the cation. ठीक है ना, जो भी लोन पर इजीली डोनेट करेगा और इजीली जो है आपका लोन पर डोनेट करके पॉजिटिव सेंटर बना देगा नाइट्रोजन पे, और जितना ज़्यादा स्टेबल होगा वो कटायन रिलेटिव द अमीन, मोर बेसिक आपका अमीन हो जाएगा. सो स्ट्रक्चर बेसिसिटी रिलेशनशिप्स ऑफ द अमीन नाउ, दिस इज द अल्काल एल्केना मीन्स वर्सेज अमोनिया. सो यू कैन सी इट इज़ द प्राइमरी अमीन एंड द अमोनिया, बोथ आर टेकिंग द प्रोटोन. ठीक है, दोनों ही प्रोटोन लेके क्या बना रहे हैं, ये आपका बना रहे हैं पॉजिटिव सेंटर और क्वार्टनरी अमोनियम. ठीक है, क्वार्टनरी अमोनियम और क्वार्टनरी अमोनियम सॉल्ट बना रहे हैं दोनों ही. तो आप देखिए कहाँ पे पॉजिटिव चार्ज नाइट्रोजन का स्टेबल होगा. तो नाइट्रोजन में पॉजिटिव चार्ज की अगर बात करें तो जहाँ आर ग्रुप अटैच्ड है, दिस आर ग्रुप इज शोइंग द प्लस आई इफेक्ट, इट इज इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग इन नेचर, सो इट विल स्टेबलाइजिंग द पॉजिटिव सेंटर ऑफ द नाइट्रोजन. बट इन द केस ऑफ अमोनिया इट इज नॉट स्टेबलाइजिंग, सो दैट इज वाई योर अमीन्स आर मोर बेसिक एज कम्पेयर टू द अमोनिया. राइट, सो ड्यू टू इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग नेचर ऑफ एल्काइल ग्रुप आर, इट पुशेज द इलेक्ट्रॉन्स टूवर्ड नाइट्रोजन and thus makes the unshared paired electron more available for sharing with the proton of the acid. So moreover, the substituted ammonium ion formed from the amine gets stabilized due to the dispersion of the positive charge by plus I effect of the alkyl group. So आपका जो substituted ammonium ion है वो ज़्यादा stable हो जाएगा, because it is attached to the plus R or plus I effect or the R group. It will make the nitrogen positive star more stable by releasing the electron fine toward the nitrogen center. Hence, alkyl amines are stronger bases than ammonia. Thus, the basic nature of aliphatic amines should increase with increase in the number of alkyl groups. So, it means जितने ज़्यादा alkyl groups होंगे इतने ही आपकी amines की basicity बढ़ जाएगी. तो primary, secondary, tertiary की बात करें तो it should be like that. Your tertiary will be more basic as compared to the secondary or the primary. So, this trend is followed in the gaseous phase. अब देखो ये जो gaseous phase में followed होता है tertiary, secondary, primary, only in the gaseous phase. But अगर आप aqueous phase की बात करेंगे तो ये trend थोड़ा सा change हो जाता है. Fine. So this trend is followed in the only gaseous phase. The order of basicity of amines in the gaseous phase follow the expected order like tertiary, secondary and the primary and then ammonia. But trend is not regular in the aqueous state, evident by the pk values given in the table. But agar aap aqueous phase mein dekhenge to trend same nahi rehta, thoda sa change ho jata hai aur unki pkb values thodi different aati hai. So in aqueous phase the substituted ammonium cations get stabilized not by the electron releasing plus effect but also by solvation with water molecules. तो यहाँ पे दो ही फैक्टर दैट यू हैव टू कंसिडर, फर्स्ट इज द प्लस आई इफेक्ट, अदर इज द सॉल्वेशन विद द वाटर मॉलिक्यूल्स. जितना बड़ा आयन का साइज होगा उतनी कम सॉल्वेशन होगी, लेस स्टेबलाइजेशन होगा आयन का. सो ऑर्डर ऑफ स्टेबिलिटी आयन लाइक दिस, यू कैन सी दिस इज द प्राइमरी की स्टेबिलिटी सबसे ज़्यादा हो गई बिकॉज सॉल्वेशन ज़्यादा है, सेकेंडरी में सॉल्वेशन कम है, टर्शियरी में सॉल्वेशन और भी ज़्यादा कम है. तो सॉल्वेशन के बेसिस पे देखें तो योर प्राइमरी इज मोर स्टेबल देन सेकेंडरी एंड द टर्शियरी, और अगर आप प्लस आई इफेक्ट देखें तो योर टर्शियरी इज मोर स्टेबल एज कम्पेयर टू द सेकेंडरी एंड द प्राइमरी. So decreasing order of extent of hydrogen bonding in water, order of stability finds by the solvation. So it is saying कि यह decreasing order है hydrogen bonding का water के अंदर, तो solvation भी decrease हो रही है इस manner में. So greater the solubility of the substituted ammonium cation, तो जितनी ज़्यादा आपकी ammonium cation की stability होगी उतना ही अच्छा वो base होगा. So basicity का जो order है for aliphatic amines, which is opposite to the inductive effect based on order. Secondly, when the alkyl group is small like CH3, there is no steric hindrance to the hydrogen bonding. So in case the alkyl group is bigger than CH3 group, there will be steric hindrance to hydrogen bonding. So change of nature of the alkyl group from CH3 to C2H5 result in the change of order of the basic strength. So ये कह रहा है कि ये order तो तब है जब आपका बेसिकली आप नॉर्मल सी बात है, अगर मैं इसे पहले समअप करूँ तो प्लस आई इफेक्ट की वजह से सेकेंडरी और प्राइमरी आपका ज़्यादा स्टेबल रहेगा, और सॉल्वेशन की वजह से आपका प्राइमरी ज़्यादा स्टेबल रहेगा देन सेकेंडरी देन टर्शरी. सो इन दोनों इफेक्ट्स को जब आप कंबाइन करते हैं तो आपका जो स्ट्रॉगर बेस निकल के आता है वो आता है सेकेंडरी. सो स्ट्रॉगर विल बी दी सेकेंडरी, देन यू आर प्राइमरी, देन यू आर टर्शरी. दिस इज द केस वेन यू आर टेकिंग आर ग्रुप एज ए मिथाइल. ठीक है ना, जब आप मिथाइल को आप कंसिडर करते हैं उस केस में आपका जो टिपिकल आपकी जो बेसिकली ऑर्डर आया
for the basicity of amines, that is secondary, primary and the tertiary. But when you replace the methyl group by the ethyl group, that is very important. This is very important part. तो अगर आप रिप्लेस कर दें CH3 को C2H5 पार्ट से, तो आपकी बेसिसिटी फिर से चेंज हो जाती है, बिकॉज C2H5 की बात करें तो थोड़ा सा बड़ा हो गया ग्रुप और स्टेरिक हिंड्रेंस रहेंगे यहाँ पे हाइड्रोजन बॉन्डिंग में. सो इन दैट केस अब आपका बेसिक स्ट्रेंथ थोड़ा सा उल्टा हो जाएगा या अलग हो जाएगा. अब इथाइल के केस में अगेन यूर सेकेंडरी इज मोर यूर मोर बेसिक. अब नाउ इट विल बी दी टर्शरी देन यूर प्राइमरी. नाउ दिस इज दी order of basicity in the case of amines when your R group is C2H5. This is the order, and when your R group is CH3, the order will be the secondary only, but then primary and least will be the tertiary. Fine, this is the order of basicity. Now alkyl amines versus aryl amine versus ammonia. अब next topic है आपका aryl amines versus ammonia. तो अगर हम aryl amines और ammonia की बेसिकली हम बेसिसिटी देखें तो पी के भी वैल्यू जो है एनिलिन की बहुत हाई है तो इट मीन्स अगेन ये बेसिक नहीं है. तो हाई क्यों है? बिकॉज एनिलिन और अदर एराइल अमीन्स द NH2 ग्रुप इज अटैच टू द बेंजीन रिंग. अब ये डायरेक्ट बेंजीन ग्रुप से अटैच है. इट रिजल्ट इन द अनशेयर्ड पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन नाइट्रोजन टू बी इन कॉन्जुगेशन, जिसकी वजह से नॉन पेयर जो नाइट्रोजन का कॉन्जुगेशन में चला जाता है एंड लेस अवेलेबल फॉर प्रोटोनेशन. तो प्रोटोनेशन के लिए कम अवेलेबल है या डोनेट नहीं कर सकता अब इजिली. सो इफ यू राइट द डिफरेंट रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर ऑफ एनिलिन यू विल फाइंड दैट एनिलिन इज अ रेजोनेंस हाइब्रिड ऑफ द 5 स्ट्रक्चर्स. तो अगर आप देखें तो यहाँ आप देख सकते हैं कि जो एनिलिन है रेजोनेंस हाइब्रिड, इसमें अब आप देखें ये 5 स्ट्रक्चर्स बना रखे हैं रेजोनेंस के, ठीक है ना. और इन 5 स्ट्रक्चर के अंदर एनिलिन ही आपका रेजोनेंस हाइब्रिड बन रहा है. एंड ऑन दी अदर हैंड अगर आप यहाँ पे इसको प्रोटोनेशन करा भी दें, तो प्रोटोनेशन कराने के बाद ये जो नीचे आयन बना विच इज़ द अमोनिया 3 पॉजिटिव, सो दैट इज़ द एनिलिनियम आयन. फाइन, एंड इट इज़ नॉट स्टेबलाइजिंग. ये आप देख सकते हैं ये स्टेबलाइज नहीं है. दो ही रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बन रहे हैं इस केस में, वो भी कैक्यूल स्ट्रक्चर बन रहे हैं, मीन्स बेंजीन के ही यहाँ पे रेजोनेंस हो रही है, NH3 का कोई कंट्रीब्यूशन नहीं है. तो दूसरी बात, अगर ये प्रोटोनेशन कर भी ले तो भी प्रोटोनेट होने के बाद दैट पॉजिटिव सेंटर इज नॉट स्टेबल. फाइन, दैट इज़ वाई यू आर aryl amines आर लेस बेसिक एंड देयर पी के बी वैल्यूज आर क्वाइट हाई एंड देयर लेस बेसिक एज कम्पेयर टू द अमोनिया ऑल्सो. ग्रेटर द नंबर ऑफ रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स ग्रेटर द स्टेबिलिटी, दस यू कैन इन्फर दैट एनिलिन इज मोर स्टेबल देन एनिलिनियम आयन. Hence, proton acceptability or the basic nature of aniline or other aromatic amines would be less than that of ammonia. So, in case of substituted aniline, it is observed that electron releasing group like this increases the basic strength while electron withdrawing groups decreases it. तो अगर आप एनिलिन की बात करें तो एनिलिन के केस में अगर आप स्टेबिलिटी देखें एनिलिन और एनिलिनियम आयन की, तो इट इज़ ऑब्वियसली बात है एनिलिन इज मोर स्टेबल हैविंग द 5 रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स. बट अगर आप इनकी बेसिसिटी अमोनिया से कंपेयर करें तो दे आर लेस बेसिक एज कम्पेयर टू द अमोनिया. एंड इफ़ यू इंक्रीज द बेसिसिटी ऑफ एनिलिन, मेक श्योर इट इज कनेक्टेड और इट इज हैविंग बॉन्ड विद द इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग ग्रुप. इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग ग्रुप विल इंक्रीज द बेसिक स्ट्रेंथ एंड इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप विल डिक्रीज द बेसिक स्ट्रेंथ ऑफ द एनिलिन. सो नीचे लिखा है कि अरेंज देम इन ऑन द बेसिस ऑफ डिक्रीजिंग ऑर्डर ऑफ द बेसिक स्ट्रेंथ. तो आप ऑब्वियसली बात है इसमें बेंजीन वाला पार्ट जो है ये दिट विल बी लेस बेसिक, बाकी सब क्या है मोर बेसिक रहेंगे. योर सेकेंडरी then primary, then ammonia and your benzamine. Now next is the alkylation. So amines undergo alkylation or reaction with alkyl halides. तो ये आप कर चुके हैं 12th, 10th यूनिट के अंदर ये रिएक्शन भी. सो amines undergo alkylation or reaction with alkyl halides. Next is the acylation part. They also undergo acylation reaction. They react with the acyl group. See, this is the ethane amine C2H5NH2. Reacting with the CH3COCl part. So what is the basically mechanism here? The C2H5 NH and the H, it is having the lone pair. The next is the C double bond O Cl and the R. When this lone pairs are attacking on the carbonyl, this electron density will shift over the oxygen and it will form C2H5 NH H C O negative R C L. Now this N will bear the positive charge because it has donated this lone pair. So lone pair वापस लाने के लिए proton निकल जाएगा और ये bond यहाँ shift होकर nitrogen पे lone pairs दे देगा वापस से. और जैसे ही ये negative density carbon पे वापस से shift होएगी तो chlorine आपका as a leaving group निकल जाएगा. तो उस केस में आपका जो group बनेगा वो इस तरीके से बनेगा C2H5 NH CO CH3, that is N ethyl ethanamide.
सो आप देख सकते हैं नाइट्रोजन में पॉजिटिव चार्ज है, तो बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन्स आपके नाइट्रोजन पे शिफ्ट हो गए और कार्बनिल का जो नेगेटिव चार्ज है वो वापस से कार्बन ऑक्सीजन के बीच में आ गया और क्लोराइड आयन लीव कर गया। दिस इज एन इथाइल इथेना माइट, दिस इज द एसाइलेशन रिएक्शन, सो दे अंडरगो एसाइलेशन रिएक्शन। सिमिलरली आप सेकेंडरी की भी बात कर सकते हैं, सेकेंडरी इज ऑल्सो अंडरगोइंग द एसाइलेशन रिएक्शन। तो यहाँ पे एन सी बॉन्ड बन रहा है आपका, दिस इज अगेन एन एंड आइथाइल इथेना माइट। और थर्ड में आपने बेंजामिन ले लिया और बेंजीनामिन ले लिया, और बेंजीनामिन की अगर आप इथेनॉइक एनहाइड्राइड से एसाइलेशन करेंगे तो व्हाट विल हैपन, दी एक एसाइल ग्रुप आपका बेंजीनामिन से लग जाएगा और एसिडिक एसिड निकल जाएगा, दिस इज द एसिटानिलाइट। ठीक है, द स्ट्रक्चर इज लाइक दिस, सो दिस इज द एसिटानिलाइट। एसिटानिलाइड और दी एन फिनाइल इथेनामाइट, एन फिनाइल, तो आप इस एन को कंसिडर करेंगे, एन से फिनाइल ग्रुप अटैच्ड है, एन फिनाइल और टू कार्बन का अमाइड है, तो इथेनामाइट और एसिटानिलाइड इसका कॉमन नेम हो गया। फाइन, सो यूर अमीन्स ऑल्सो रिएक्ट विद द बेंजोइल क्लोराइड C6H5 एंड रिएक्शन इज नोन एज द बेंजोइलेशन रिएक्शन, वेरी इंपॉर्टेंट रिएक्शन। तो अगर आप मिथेनामिन कंसिडर करें और इसकी रिएक्शन बेंजोइल क्लोराइड से कराएं तो इस रिएक्शन का जो कॉमन नेम है या नेम रिएक्शन है, दैट इज द बेंजोइलेशन रिएक्शन। सो यूजिंग द बेंजोइल क्लोराइड इन द प्राइमरी अमीन, दैट इज मिथेनामिन, सो व्हाट विल हैपन, यू आर CH3NHCO C6H5 बॉन्ड विल बी फॉर्म लाइक दिस। सो दिस इज एन मिथाइल बेंजामाइड, ठीक है ना, बिकॉज ये बेंजीन पे CONH2 इज द बेंजामाइड और NH2 का H इज रिप्लेस बाय द मिथाइल, सो एन मिथाइल बेंजामाइड, NHCl विल बी द बाय प्रोडक्ट। सो व्हाट डू यू थिंक इज द प्रोडक्ट ऑफ द रिएक्शन ऑफ अमीन्स विद कार्बोक्सिलिक एसिड, तो आप अमीन्स और कार्बोक्सिलिक एसिड का भी प्रोडक्ट बना सकते हैं, दे फॉर्म सॉल्ट विद अमीन्स एट रूम टेम्परेचर। तो रूम टेम्परेचर पे अमीन्स जो है कार्बोक्सिलिक एसिड के साथ क्या बनाते हैं, सॉल्ट बनाते हैं, हीट करने के बाद वो अमाइड बना देते हैं, बट पहले क्या बनाएंगे, सॉल्ट एट द रूम टेम्परेचर। So in this video, this is it only. In the next video, I will discuss the more basically the chemical reactions of amines.